तो 2500 रुपए के अंदर ये वॉच आपको बड़ी सी 2.5D कर्व्ड वाली डिस्प्ले देती है। यहाँ पे ब्लूटूथ कॉलिंग भी है, IP68 की रेटिंग भी है और 100 से ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड, और इवन इसे 7 दिन तक लगातार यूज़ कर सकते हो क्योंकि इतनी अच्छी इसकी बैटरी लाइफ है। इस वॉच का नाम है बोट लूनार कनेक्ट एस और इसे आप इंडोर में भी यूज़ कर सकते हो, आउटडोर में भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे 700 निट्स की ब्राइटनेस भी है और एक प्रॉपर घड़ी वाली फीलिंग दे जाती है क्योंकि यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी है। वैसे इस प्राइस में जो दूसरी वॉचेज आती है वो टेबल और चेयर का भी हार्ट रेट मेजर कर देती है, बट ये नहीं, इसे आप हाथ पे बांधोगे तभी ये कैलकुलेट करके देगी। तो इसकी जो हेल्थ वाली चीज है उसमें एक्यूरेसी भी काफी अच्छी है। ये 6 और कलर में प्रेजेंट है, फ्लिपकार्ट और बोट की वेबसाइट से ले सकते हो 2500 रुपए में, लेकिन ये लॉन्च प्राइस है। तो अगर आपको अभी पसंद आई है तो अभी जाके ले लो, लिंक इसकी जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है।